मैं स्कूल में बैक बेंचर था। टॉपर्स और टीचर्स को लगता था मेरा कुछ नहीं हो सकता, लेकिन एग्जाम्स में मैं 78% मार्क्स से पास। मेरा पढ़ने का मन नहीं करता था, लेकिन डाउटनेट मेरे साथ था। अगर आपका पढ़ने का मन नहीं करता तो अपनी पढ़ाई को थोड़ा इंटरेस्टिंग बनाइए। डाउटनेट ऐप से फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो और मैथ्स जैसे सब्जेक्ट के फोटो खींचिए और 3 सेकंड में जवाब पाइए। डाउट है तो डाउटनेट करें। जो लोग कमेंट सेक्शन में ये लिख रहे हैं, भाई कितने पैसे में बिके, तुम तो बिक गए, तुम तो बदल गए, तुम तो पिघल गए, तो अपने भाई के बारे में एक बात जान लो कि मैं सिर्फ एक चीज के आगे झुकता हूं, लड़की की इज्जत। अरे यार कुछ भी। हेलो बाबू, आई लव यू, आई एम रियली सॉरी। सॉरी, रॉन्ग नंबर। माना मुझे जीतने का शौक है, पर हार भी मैं बड़े शौक से चखता हूं। और बेटा, जिनके दम पर तुम उछलते हो, याद रखना उन्हें मैं अपने जूते के नीचे रखता हूं। तुम जवाब बहुत टेढ़े देने लगे हो। मैं अगली बार तुम्हें जवाब नहीं दूंगा। भौंकते तो तुम पहले से हो। जिस दिन मिलूंगा तुम्हें कुत्ता ही बना दूंगा। ये नए जमाने की लड़कियां हैं, ये लोगों पर नहीं पैसों पर मरती हैं। बॉयफ्रेंड का तो सवाल पैदा नहीं होता, ये सिर्फ माँ बाप से डरती हैं। और अगर तुम सोचते हो तुम इनका इस्तेमाल कर लोगे तो सुन लो, ये रोज तुम्हारे जैसे 10 को हैंडल करती हैं। तुम तो शेर हो ना, तो सामने आकर दहाड़ा करो। तुम तो पीठ पीछे भौंकते हो। कुछ लोग कहते हैं मैं घमंडी हूं, घमंड दिखाता हूं। आपसे समझने में थोड़ी गलती हुई है। मैं घमंड नहीं, सामने वाले को उसकी औकात दिखाता हूं। ये जो तुम 4 किताबें पढ़कर मुझे सिखाने चले हो, तुम और तुम्हारी किताबें दोनों फाड़ दिए जाओगे। मैं कहता हूं इंतजार करो, वक्त वक्त की बात है, वक्त सबका आएगा। और अगर तुम चाहते हो मैं तुम्हारी बुराई करूं, जितने गिरे हुए तुम हो मैं भी उतना ही गिर जाऊं, तो माफ करना, ये हमसे ना हो पाएगा। हम सख्त लौंडे हैं साहब। हमारे लिए जीएफ का मतलब गर्लफ्रेंड नहीं, गोल्ड फ्लैग होता है। थोड़ा सा पैसा इनके दिमाग को चढ़ गया है। अपने बाप से कहते हैं तू मुझे रोकेगा क्या? वाह, हथौड़े के सामने कील रख के पूछते हैं ठोकेगा क्या? जो कहते हैं तो कुछ नहीं कर सकता। मेरा वादा है उनसे, ऐसा समय लाऊंगा मजबूर हो जाओगे कहने को कि सच में तू कुछ नहीं कर सकता। मैंने तुम्हें दिल दिया, गलती हो गई, तुम्हें दिमाग की जरूरत थी। कभी कभी खामोश रहता हूँ क्योंकि जानता हूँ बोलूंगा तो धज्जियां उड़ा दूंगा। उन्हें लगता है उन्होंने मेरा मुंह बंद कर दिया। अरे बात बस इतनी सी है, तुम बात करने के लायक नहीं। मैं कुछ लोगों को पसंद नहीं, क्योंकि मैं पीठ पीछे झूठ नहीं, मुंह पर सच बोलता हूँ। तुमने मुझे फोन में ब्लॉक किया था ना, मैं तुम्हें अपनी जिंदगी में ब्लॉक करता हूँ, क्योंकि तुम्हारे जैसे मतलबी लोगों की मुझे जरूरत नहीं है। वो जो आपके बिना बात नहीं करती थी, अब कहती है तू मुझे गुस्सा दिला रहा है। हम भी सनकी हैं, हमने बड़े प्यार से कहा बाद में बात करता हूँ, दूसरी वाली का कॉल आ रहा है। हम जानते हैं तुम कैसे हो, तुम्हारी सोच कैसी है।
इसलिए कह रहे हैं हमसे थोड़ी नरमाई से बात किया करो। माना शक्ल अच्छी नहीं है, कम से कम बात तो अच्छी किया करो। कि हम थोड़े पुराने ख्यालात के हैं, ये प्यार मोहब्बत में गेम खेलने हमें नहीं आते। और जिनका प्यार सच्चा होता है उनके लिए उनके महबूब का चेहरा बहुत कुछ है, वो चेहरे से कभी नीचे नहीं जाते। बाबू मैं बिजी था, बाबू भाई का कॉल आया था। बाबू आई लव यू, तुम्हें मुझ पे भरोसा नहीं है क्या? कितना कुछ कहते हैं लोग इस्तेमाल करने के लिए। जो बच्चे हैं वो बात बात पे मारपीट की बात करते हैं और बात खत्म करते हैं। मगर हम थोड़े सनकी स्वभाव के हैं, हम बात नहीं कहानी खत्म करते हैं। अगर मैं शांत हूं तो मुझे शांत ही रहने दो। यकीन मानो मैं जवाब बहुत बुरा देता हूं और मेरा अंदाज थोड़ा अलग है। मैं अपने दुश्मनों की कह के लेता हूं कि मेरे सपने बहुत बड़े हैं, मैं छोटी चीजों पर नहीं मरता। और तुम्हें मेरी पीठ पीछे जितना भौंकना है भौंक लो। मैं सर्कस का नहीं जंगल का शेर हूं, मैं कुत्तों से नहीं डरता। जब मेरी पीठ पीछे मुंह तू चलाता है तो खुदा कुत्तों को मत भेज। और सुन, तेरे बस की बात नहीं है, एक काम कर, बाप को भेज। कुछ कुत्ते हैं जो मेरी फेंकी हुई हड्डी खाकर मेरे पीठ पीछे मुंह चलाते हैं और मेरे सामने आने पर दुम हिलाते हैं। मैं बदतमीज हूं, गाली देता हूं, उल्टे जवाब देता हूं, पर आज तक किसी लड़की ने मुझे देखकर अपना दुपट्टा नहीं संभाला। ये कुछ लाइन मेरे दुश्मनों के लिए कि तुम शेर की खाल में भी कुत्ते हो, तुम क्या दहाड़ लोगे? और ये खड़ा तुम्हारे सामने तुम्हारा बाप, बताओ क्या उखाड़ लोगे? मुंह से निकली हर बात सच्ची नहीं होती, और मैं तुम्हें पसंद नहीं तो कोई बात नहीं, हर किसी की पसंद अच्छी नहीं होती। हमसे मिलने आओ तो अपने कलेजे की आग को ठंडा करके आना, वरना हम तो 100 नंबर की गाड़ी में बैठ कर जाएंगे, लेकिन तुम 108 में लेट कर जाओगे। हमने तो कहा था हम किसी का एहसान नहीं लेते, पर कुछ लोग जो ये कहते थे तुम रात को 12 बजे फोन करना, मैं तुम्हें तुम्हारे घर के नीचे मिलूंगा। बुरा वक्त क्या आया, ये तो दिन में भी दिखाई नहीं देते। तुम्हारे बात करने के तरीके से लगता है तुम एक जरूरी चीज भूल रहे हो, अपनी औकात।